जैसे हमारी सृष्टि है वैसे ही हमारी है। सृष्टि हमारी 5 चीजों से बनी है, जो 5 तत्व है जिसको पंच महाभूत कहते हैं ये। और जो कंपोजिशन बाहर सृष्टि की है वही कंपोजिशन शरीर की है। पानी सबसे ज्यादा 72% के आसपास है। सेम हमारी बॉडी के अंदर भी पानी जो है 72% है। धरती का जो परसेंटेज है वो 12% के आसपास धरती है। हमारी बॉडी के अंदर भी 12% जो है अर्थ का करैक्टर है। अर्थ क्या? धरती जिसको हम हाथ लगा सकते, जो टेंजिबल है, जो सख्त है। हमारी हड्डियां जो मसल जिनको हम टच कर सकते हैं, जो हार्ड है, हम फील कर सकते हैं, उनको हम कहते हैं अर्थ का करैक्टर, जो कि 12% है। देन उसके बाद हमारी बॉडी के अंदर बाकी दूसरा जो तीसरा करैक्टर जो दिया स्पेस का, जो कि 6% है, आकाश। हमारे बॉडी के अंदर भी आकाश 6% है। यही आकाश है जिसके कारण हम बात कर सकते हैं, आवाज निकलती है। अगर ये आकाश कम हो जाए तो मेरी आवाज बंद हो जाएगी, ये कम हो जाएगी, ये हो जाएगी। इनका क्या हुआ? इनका इम्बैलेंस हुआ, इनको सुनाई कम देता है। दैट मीन कहीं ना कहीं ऑब्स्ट्रक्शन है, कहीं ना कहीं आकाश तत्व कम हो गया, एयर तत्व, हवा का तत्व, वायु तत्व बढ़ गया। ये इम्बैलेंस हो गया। जैसे ही ये बैलेंस होगा, इनको धीरे धीरे हमने बोला कि आप अब ये कैसे, देखो मैं समझा, हमने इनसे पूछा आप चाय पीते हैं, तो ये तो चुप रहे, इनके गड़बड़ का उन्होंने बोला चाय बहुत पीती है। मैंने इनको बोला चाय पीने से क्या होता है? खुश्की हो जाती है। खुश्की इन द सेंस जो ड्राई एयर है, जो ड्राइनेस है वो इतनी ज्यादा बढ़ गई। और ड्राइनेस जो है वो बढ़ने से क्या हो गया कि अंदर का जो पैनी की जो मेम्ब्रेन है, जो पर्दा है, जो ड्रम है, जो इनका पर्दा, वो उसमें जो है बर्थ जल्दी वो वीक हो गया, वो अपनी फंक्शनिंग नहीं कर रहा। उसके कारण जो पीछे जो नर्व्स है उसमें दिक्कत आई। तो ये जो इम्बैलेंसिंग ऑफ द तत्व हो गया। देन उसके बाद जितना आकाश है उतनी हवा है। आकाश 6% है और उतनी ही परसेंटेज में हमारे हवा है, 6% हवा। और इन सबको संचालन करने वाला एक सुपर नेचुरल पावर जो गर्मी देता है, जहाँ वो हमारा अग्नि तत्व जो 4% है। अगर हल्का सा अग्नि तत्व बढ़ जाए तो हमें गर्मी, हमें अनबियरेबल हो जाती है, ग्लोबल वार्मिंग, ये सब जो करैक्टर है। इसीलिए है क्योंकि इम्बैलेंस ऑफ दिस पार्ट। भगवान ने हमारे हाथों में भी 5 उंगलियां बनाई, क्योंकि पांचों तत्व इसी में देगी, 5 तत्व इसी में देगी। अब यही 5 तत्व रिप्रेजेंट हमारे 5 तत्व करते हैं। अगर मैं हाथों को ऐसे रखूं, अभी हम देख रहे थे कि पानी की करैक्टर, पानी की प्रॉपर्टी होती है ठहराव। ये पानी की प्रॉपर्टी है, पानी की प्रॉपर्टी है सेटल डाउन, ठहराव, नीचे। तो सबसे नीचे जो है वो पानी को रिप्रेजेंट करता था। लोअर फिंगर, ये वाला छोटी फिंगर पानी को रिप्रेजेंट करती है। और पानी के ऊपर क्या है? ये धरती है। और धरती के ऊपर आकाश, और आकाश में है हवा, और ये इनका संचालन जो सुपर नेचुरल पावर यानी अग्नि। अब जब, और ये अग्नि क्या है? ये अग्नि जिसको देवताओं का चीफ कहा जाता है। देवता यानी देने वाले, जो भी इंसान देवता है वो एक देवता के समान है। और बहुत सारे 33 करोड़ देवी देवता है, जैसे कि मिथोलॉजी में कहा जाता है, जहाँ 33 कोटि देवी देवता, 1 कोटि इक्वल टू 1 करोड़। तो ऐसे करके ये इन सब की जो हेड है, जो इनकी सबकी चीफ है, वो अग्नि है। दैट मीन जिनके साथ ये इनका टच होना बहुत जरूरी है बाकी तत्वों के साथ, तभी मुद्रा बनेगी। मुद्रा बनेगी जब ये टच हो। तो हम जब ये ऐसे टच करेंगे तो मुद्रा बनेगी, ऐसे करेंगे ऐसे। ये अग्नि जो है सब में कॉमन होगी। अब मेन बेसिक जो तत्व मुद्रा है वो कितनी होगी? 8। एक वो, जैसे ये मुद्रा है ज्ञान मुद्रा, और ज्ञान मुद्रा आप सबको पता है, उस पर एलैबोरेट नहीं करेगा। यानी मुद्रा विच गिव्स मेंटल पीस, इंटेलिजेंसी, मानसिक शक्ति को बढ़ाने के लिए, मेंटल पावर को बढ़ाने के लिए, ये ज्ञान मुद्रा।
इस पे मैं बात नहीं करूंगा। जब मैं इस तत्व को फोल्ड कर दूंगा तो दैट मीन उस तत्व को मैं कम कर रहा हूं, वो तत्व बढ़ गया है, उसको मैं कम कर रहा हूं और उसी के नाम पे मुद्रा बनेगी। अगर मैंने इसको फोल्ड कर दिया और ऐसे कर दिया, दिस मुद्रा इज कॉल्ड वायु मुद्रा। ये वायु मुद्रा कौन सी मुद्रा? जो भी ब्लॉकेज हमारे शरीर में है, हार्ट ब्लॉक, गाना ब्लॉक, ये ब्लॉक, जितना भी ब्लॉकेज है, ये उस ब्लॉकेज को खोलता है। किसी को भी ब्लॉकेज है, कॉरोनरी ब्लॉकेज, आर्टरी ब्लॉकेज, जहां उसका कार्डियक ब्लॉकेज, एनी ब्लॉकेज इन द बॉडी, वायु तत्व जब जब बढ़ेगा ये ब्लॉक पैदा करेगा, ये रुकावट पैदा करेगा। पानी का बुलबुला जहां जाएगा वहां दिक्कत करेगा, वहां आगे किसी को जाने नहीं देगा। इसलिए ये अगर इसको ऐसे करेंगे तो ये क्या करता है, जैसे हम फोल्ड कर रहे हैं दैट मीन उस तत्व को कम कर रहे हैं, वायु को हम कम कर रहे हैं, और ऐसे करने से उनकी जो ब्लॉकेज है, उनकी जो प्रॉब्लम है वो खुल जाएगी। तो दिस इज अ वायु मुद्रा। वायु मुद्रा और मेंट फॉर टू ओपन द ब्लॉकेज ऑफ द सर्कुलेटरी सिस्टम, उसको हम वायु मुद्रा। अब दूसरी को टच किया तो ये आकाश तत्व, ये रिप्रेजेंट कर रहा है आकाश। जैसे मैंने इसको किया, दिस इज कॉल्ड आकाश मुद्रा। और ये आकाश मुद्रा हम नॉर्मल लैंग्वेज में ईएनटी मुद्रा भी कहते हैं। ईएनटी, दिस इज कॉल्ड ईएनटी मुद्रा। व्हाई दिस इज सो? मैंने आपको बोला आपने करनी है। देखो आपने क्या करना, 1 महीना, आज से 1 महीना ये वाली मुद्रा करनी है। करो। देखो मैंने कहा रखा और आपने कहा, हाँ इसको टच करना, दबाना नहीं है, जस्ट टच। आपने ऐसे रखना ऊपर वाला, क्योंकि ये वाले जो ऊपर वाले हैं ना, ये बहुत सेंसिटिव होते हैं, इसमें भगवान बसता है। अब वो अगर ऐसे हम बोले तो, क्योंकि जब टीका लगाते हैं तो ऐसे करके, तो मैंने ऐसे करके इस उंगली में, इस पर्टिकुलर पोर्शन में कुछ स्पेशल चीज है, इस पर्टिकुलर पोर्शन में समथिंग इज देयर। वो समथिंग क्या है कि सेंसरी नर्व एंडिंग इस जगह पे ज्यादा हो, और इस जगह से जो नर्व निकलती है वो हमारे मतलब ये कह लो कि हाइपोकैम्पस, बेसल गैंग्लिया वाले पार्ट को जाके टच करती है। और जैसे हम किसी को माथे में टीका लगाते हैं, ऐसे उनको जो है वो एक्टिवेशन हो जाते हैं, वो शांत हो जाते हैं, उनके मन के भाव जो है बदल जाते हैं हमारे प्रति, जहां सबके प्रति। तो ये करना, आपने क्या करना है, ये आपके कानों को, आपकी कानों की आवाज सुनने की जो शक्ति है वो वापस आ जाएगी। 1 महीना इसको करना, आकाश मुद्रा, ये कहते हैं आकाश मुद्रा। इसको जब मैंने फोल्ड कर दिया, दिस इज कॉल्ड शून्य मुद्रा। इसको मैंने फोल्ड कर दिया, शून्य मुद्रा। जिनकी आवाज चली, सुनने की शक्ति चली गई है, 1 महीना ऐसे करें, फिर उसके बाद 1 महीना ऐसा कर लें, पहले से बढ़िया जाता है, सुनने की पावर बन जाएगी। प्रोवाइडेड चाय वाय नहीं पियोगे तब, देखो गड़बड़, फिर आप बोलोगे ऐसा कुछ हुआ नहीं, ऐसा होगा अगर आप ऐसा करो। ठीक है, आई रिपीट, फर्स्ट ऐसे देन ऐसे। ये दोनों को हम ईएनटी मुद्रा कहते हैं। कान, गला, जहां ये जो नेजल कैविटी का कुछ प्रॉब्लम है, इन सब के लिए दिस मुद्रा जरूरी है। नाउ ये मुद्रा, जिनका वेट कम है, वेट बढ़ाना चाहते हैं, ये मुद्रा, इस मुद्रा का वेट पृथ्वी मुद्रा, क्योंकि ये अर्थ वाला है, इसको कहते हैं। रिंग फिंगर के साथ थंब को अगर अटैच करें तो ये बनता है पृथ्वी मुद्रा। इस मुद्रा को हम विटामिन मुद्रा भी कहते हैं। एनर्जी देता है, ताकत देता है। वेट जिनका कम है, वेट बढ़ाने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। ताकत, ऊर्जा देता है। अब इसको मैंने फोल्ड कर दिया तो ये मुद्रा बन गई सूर्य मुद्रा। ये मुद्रा जिनका हाई ब्लड प्रेशर है वो ना करें, गर्मियों में अवॉइड करें, मैक्सिमम 5 मिनट तक ही करें, इससे ज्यादा ना करें। और जिनको ये डायबिटिक, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम नहीं है, वो करेंगे तो वो अपना वेट रिड्यूस कर सकते हैं। बहुत सर्दी लग रही है, आपके पास लिमिटेड कपड़े, आप ऐसे बैठते हैं, आपके बॉडी का टेम्परेचर इतना हो जाएगा कि कोई, फिर आप कंफर्टेबल, आपको गुड फील होना शुरू हो जाएगा।
मैं थोड़ा एलैबोरेशन बड़ी जल्दी से बता रहा हूँ, अदरवाइज एक मुद्रा एक दिन भी नहीं, एक महीना भी मैं बोलता रहूँ तो शायद मुद्रा नहीं काम गया, इतना कारागार है। ये शब्द मैं फिर गलत बोल गया, कारागार कोशिश करता हूँ। So this is one of the very effective मुद्रा. This is पृथ्वी। अगर मैं फोल्ड बोला तो ये सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा, सूर्य इटसेल्फ इज नेम की एनर्जी देने वाला। तो जो लोगों का ब्लड प्रेशर हाई है वो लोग ना करें। और ये 5-7 मिनट ही करना। देन ये मुद्रा, ये इंद्र मुद्रा। इंद्र मुद्रा जिनका पानी, जो लोग पानी कम पीते हैं, स्किन की जिनकी प्रॉब्लम है, स्किन की प्रॉब्लम बरसों से प्रॉब्लम है, स्किन सोराइसिस है, स्किन एक्जिमा हो गया, इधर रैश है, खारिश हो रही है, डैंड्रफ हो रही है, ड्राइनेस हो रही है स्किन में, इन सब में आपका भी जैसे कान में ड्राइनेस है, लेकिन पहले आपने कान की आवाज लाने के लिए आपने वो वाली मुद्रा की जो मैंने बताई। तो ये वाला, ये मुद्रा, दिस मुद्रा इज कॉल्ड इंद्र मुद्रा, इंद्र के नाम पे इंद्र मुद्रा। जहाँ इसको वरुण मुद्रा में मैं अब दूसरे में लिया हूँ, सेम इसी पे है, लेकिन वरुण मुद्रा जब हम पानी का कंटेंट बॉडी से कम कर देते हैं, देन वी कैन कॉल इट वरुण मुद्रा। इसी को अगर मैंने फोल्ड कर दिया, दिस मुद्रा इज कॉल्ड वरुण मुद्रा या जलोधारा मुद्रा। कई बुक्स में ऐसा लिखा होगा, बट यू कैन राइट इट इन सच वे कि दिस विल बी ए इंद्र मुद्रा एंड दिस विल बी ए वरुण मुद्रा। ये वरुण मुद्रा उनके लिए जिनके जिनका फेफड़ों में पानी भर जाता है, कहते हैं ना उनके लंग्स में पानी भर गया, ऐसे करके मुद्रा करनी, पानी धीरे धीरे अंडर कंट्रोल हो जाएगा, पानी कम हो जाएगा उनका, पानी अंडर कंट्रोल हो जाएगा। जहाँ ड्रॉप्सी की प्रॉब्लम है, उनके घुटने सूज गए हैं, उनके पैरों में सोजिश आ गई है, इस मुद्रा का सेवन करने। एक मुद्रा, ये तो थी मैं जल्दी 8 मुद्रा की। 1 ज्ञान फोल्डेड, वायु मुद्रा, दिस आकाश फोल्ड किया, शून्य, पृथ्वी फोल्ड किया, सूर्य, इंद्र फोल्ड किया, वरुण मुद्रा। ये 8 मुद्रा हो, बेसिक 8 मुद्रा। मैं इसलिए थोड़ा जल्दी जा रहा हूँ ताकि हम थोड़ा सा कुछ हैंड्स ऑन कर लें। अब एक मुद्रा जो कि गायनिक की किसी भी प्रॉब्लम के लिए बहुत अच्छी है, दैट मुद्रा इज कॉल्ड योनि मुद्रा। और ये मुद्रा, दिस इज अ वेरी वेरी गुड मुद्रा उन लोगों के लिए जिनको पीसीओडी की प्रॉब्लम, सिस्ट की प्रॉब्लम, ट्यूमर की प्रॉब्लम, या यूट्रस प्रोलैप्स हो गया, मेंसेस में प्रॉब्लम, मेंसेस का हॉट फ्लशेस की प्रॉब्लम, यूरिन रिटेंशन की प्रॉब्लम, एनी लोअर एब्डोमिनल प्रॉब्लम है, नाभि के नीचे वाले पोर्शन की कोई प्रॉब्लम है, स्पेशली इन गायनी, दिस मुद्रा इटसेल्फ इज नेम इज योनि मुद्रा और वेरी वेरी इफेक्टिव मुद्रा। इसको बनाना कैसे? ये नमस्ते मुद्रा, नमस्ते मुद्रा किया, देन रिंग फिंगर को क्रॉस कर, इसको जोड़ो, हाँ पहले ऐसे करो नमस्ते, देन रिंग फिंगर को क्रॉस कर, राइट। अब इंडेक्स फिंगर जो पहली फिंगर है, उस फिंगर्स को इसको पकड़ा, हाँ पकड़ो, ये है ना, इसको ऐसे पकड़ना और इसको ऐसे पकड़ना और इसको ऐसे, इट विल बी लाइक ए चून। दिस इज सच ए वंडरफुल इफेक्टिव मुद्रा। हाँ बट यस, लेकिन अंगूठों को टच कर लो प्लीज सब करते, यस इट इज। नाउ आई रिपीट इट, हो गया ऑलमोस्ट। आपका जो इंडेक्स फिंगर है ना, देखो मैं ये ठीक है, इंडेक्स फिंगर इधर इसको पकड़ेगी, ठीक है, और ये वाली ऐसे पकड़ेगी और ये वाली ऐसे पकड़ेगी और ये जैसे देखो ऐसे ऐसे ऐसे, देन ये क्रॉस हुआ, रिंग फिंगर क्रॉस हुआ, देन इसको ये पकड़ेगी, इस साइड वाला ये, और इट विल बी लाइक दिस। दिस इज अ योनि, दिस इज अ योनि। 5-7 मिनट सुबह शाम दोपहर को करने से सिस्ट की प्रॉब्लम, पॉलीसिस्ट की प्रॉब्लम, ओवरी में पॉलीसिस्ट की प्रॉब्लम, फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक की प्रॉब्लम, कंसेप्शन की प्रॉब्लम, ये सारी प्रॉब्लम आपकी जितना
जिनको भी ऐसा है आप ऐसा बोलेंगे उनको एक बेनिफिट हुआ ना, शायद हो गया। ये इंडेक्स नहीं, ये वाले इंडेक्स शेप अच्छा हाँ बस स्लोली हो जाएगी। आप लोगों को 20 पे टच कर। हाँ, नाउ सी इट इज ए जोनी मुद्रा। आई एम गोइंग टू रिपीट नाउ। जस्ट पहला स्टेप इज पुट योरसेल्फ ऑन नमस्ते मुद्रा, देन क्रॉस रिंग फिंगर, रिंग फिंगर को क्रॉस कर लिया, देन इंडेक्स फिंगर को उठा के सेम टाइप साइड की जो रिंग फिंगर है उसको पकड़ना है ऐसे करके, और दूसरी साइड भी ऐसे, और इनको ऐसे जोड़ के एक ऐसे। हाँ पकड़ो, हाँ ठीक है। ये हाथ अंगूठे को टच करो। हाँ हाँ बस हाँ देखो इस फिंगर को पकड़ना ऐसे, इसको ऐसे पकड़ना और इसको आपने 5 मिनट सुबह कर लिया, जैसे उनको जिनको जरूरत, और जिनको नहीं है ना वो भी अगर करेंगे तो जो बहुत सारी उनकी जो लोअर एब्डोमेन की प्रॉब्लम है, क्योंकि कॉम्प्लिकेशन जो हार्मोन ऊपर नीचे हो जाते हैं वो दूर हो जाएंगे, वो ऐसा नहीं होगा। वेरी इफेक्टिव मुद्रा। नाउ द अदर मुद्रा विच आई लव टू शेयर यू, बस एक ही मुद्रा शेयर करेंगे, देन उसके बाद वी विल कम टू आवर सब्जेक्ट। अदर मुद्रा इज कॉल्ड विटामिन B3 मुद्रा। ये कहीं आपको मिलेगा नहीं। इसमें क्या है, अगेन आपने नमस्ते मुद्रा पे आए, और जब नमस्ते मुद्रा की है तो आपकी ये थंब जस्ट के बीचों बीच ये टच करें। यहाँ जब ये टच करते हैं, जब इस जगह पे टच करते हैं, मैंने कल आपको बात किया कि कोई जब बेहोश हो जाता है जनरली हम उसका रब करते हैं ऐसे करके। अब इसको टच किया, जो हमारा एक एंडोक्राइन ग्लैंड है, दैट इज थैलेमस ग्लैंड, थाइमस ग्लैंड है ना, ये थाइमस ग्लैंड एक्टिवेट होता है। ये बच्चों में एक्टिव होता है, बड़ा होता है, फुल्ली डेवलप। जैसे जैसे एज बढ़ती है थाइमस ग्लैंड की एक्टिविटी कम हो जाती है, बट स्टिल वेरी एक्टिव। ये बहुत सारी चीजों को कंट्रोल करता है, हमारे इम्यूनिटी को, पेन को भी, हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को भी बढ़ाता है। जैसे मैंने ये किया, ये टच होता, लेकिन ये तब करनी है जब सूर्य भगवान निकले हो। आप सूर्य भगवान निकल के आपने जो पानी देना दिया, फिर उसके बाद लोटा रखा, सूर्य भगवान को नमस्कार कर रहे हो। ये नमस्ते मुद्रा में आपका ये जो पोर्शन है, इट इज जस्ट प्रेसिंग, एक्यूप्रेशर का काम करेगा थाइमस ग्लैंड। थाइमस ग्लैंड एक्टिवेट हुआ, आपका मस्तिष्क आगे को झुकेगा। ये मस्तिष्क जब आगे को झुकता है, स्पिरिचुअल कि मैं किसी को नमस्ते कर रहा हूँ, मैं को नमस्ते के साथ साथ अपने आप को भी ठीक कर रहा हूँ। जब मैं आगे को झुक रहा हूँ, ऐसे किया तो मेरा मैक्सिमम ब्लड फ्लो दिमाग में आ रहा है। ऐसे झुकने से कोरोनरी आर्टरी को प्रेशर नहीं लग रहा, इसको ऐसे हो तो उसको प्रेशर लग रहा है पहुंचाने में, लेकिन मैं आगे को झुक गया तो दिल से जो खून पंप होके जा रहा वो इस जगह पे बढ़ गया। तो मैं थोड़ी देर के लिए ऐसे झुका ताकि इस जगह पे ब्लड सर्कुलेशन ज्यादा हो जाए। देन उसके बाद मैंने फिर सूर्य भगवान को एक बार देखा, और जब आप करो तो आपका जो चेस्ट है इट शुड बी एक्सपैंड, ये थोड़ा सा बढ़ जाए, और कोशिश करो कि इस ढंग के कपड़े पहने हो ताकि मैक्सिमम सूर्य भगवान का एक्सपोजर आपकी बॉडी में लगे। अब आपने इसी मुद्रा से इस यहाँ पे जब सामने आ गए, उसके बाद ये सामने आ गया हाथ, देन आपने ऐसे करके कर दिया,
ये मुद्रा जो है, दिस मुद्रा इज कॉल्ड पंकज मुद्रा और लोटस मुद्रा। और पंकज क्या होता है, लोटस क्या होता है, कमल क्या होता है, यू नो वेरी वेल। अगेन दिस मुद्रा इज अ वेरी मच इम्पॉर्टेंस एज फार एज गायनिक प्रॉब्लम कंसर्न। तो गायनिक का प्रॉब्लम के लिए या दूसरों लोगों के लिए भी ये दिस इज अ वेरी गुड, क्योंकि लोटस एक ऐसा होता है जो सारे कीचड़ को दूर करके भी ऊपर जाके खिल जाता है, सारी उस मतलब कीचड़ में भी एक अपने आप को स्ट्रॉन्ग गुड फील करवा देता है सब जगह। तो ये लोटस बना। देन इस लोटस के बाद इसी तरीके से आपने इसको घुमा दिया और ऐसे करके ये बन गया। देन फर्स्ट फिंगर को ऊपर किया, अब एक ट्रायंगल सा बन गया। देखो एक ट्रायंगल सा बन गया। नाउ यू आर ट्राइंग टू ट्रैप सूर्य भगवान इन दिस ट्रायंगल। सूर्य भगवान को इस ट्रायंगल से आप कोशिश कर रहे हो पकड़ने की। अब जब कोशिश कर रहे हो सूर्य भगवान को इस ट्रायंगल से देखने की, दैट मीन योर फील, योर कॉन्शियसनेस, योर मन सूर्य भगवान पे लग गया और सूर्य भगवान को पकड़ने की कोशिश में सूर्य भगवान आपसे खुश होके अपना पूरा दवाई वाला इफेक्ट आपकी पूरी बॉडी में दे देता है और 5 मिनट के अंदर विटामिन डी इतना भरपूर मात्रा में दे देता है कि आप एक हफ्ता आगे अगर नहीं जाते सूर्य भगवान के सामने तो एक हफ्ते तक आपकी बॉडी में पूरा पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी रहेगा और फिर उसको कैल्शियम की दिक्कत नहीं आएगी बार बार, क्योंकि वुमेन्स में कैल्शियम की प्रॉब्लम बहुत रहती है। एवरी मंथ दे हैव रीसाइकल में आना, तो उसके लिए वो जो रिकवरी है, सबसे बड़ा जो डॉक्टर है वो सूर्य भगवान है। जैसे सूर्य भगवान की रोशनी आती है, सब कुछ उजाला उजाला, एवरीथिंग फील एनर्जेटिक। जिस दिन सूर्य भगवान ना चढ़े आप देखो क्या होता है, और जैसे वो आते हैं पूरा उजाला, मन के अंदर भी चेंजेस आना शुरू होते हैं, हमारे हार्मोन चेंज हो जाते हैं। अगर चढ़ते हुए सूरज को आप देखें, जैसे जैसे वो चढ़ रहा है वैसे वैसे एनर्जी हमारे शरीर में बढ़ती जा रही है। वी स्टार्ट फीलिंग आवरसेल्फ वेरी ग्रेट एनर्जेटिक, और वो जो फील है वो फील न्यूरोट्रांसमीटर है। बेसिकली हमारे जो हार्मोन है वो बैलेंस हो रहे हैं और वो हार्मोन बैलेंस पूरे दिन के लिए हमारा एनर्जी का काम करेंगे। अगर सारा दिन हम ऑड पोजीशन में भी रहते हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम अपनी पूरी एनर्जी के साथ वो काम को फिनिश करेंगे। सो दिस इज ए विटामिन D3 मुद्रा, योनि मुद्रा, और 8 मुद्राएं वो जो कि हमने बेसिक की। और ये बेसिक मुद्रा के बाद बहुत सारी मोर देन देयर आर 100 मुद्रास आपके, डिफरेंट 100 मुद्रास, और इतना इफेक्ट है। एक मुद्रा और है, ये वो मुद्रा है जो सॉर्बिट रेट से भी स्ट्रॉन्ग काम करती है। जो मुद्रा किसी को हार्ट अटैक आ गया, किसी को हार्ट अटैक का सपोज करो, अस्थमा अटैक आ गया, मिर्गी का दौरा पड़ गया, बेहोश हो गया, वो अनकॉन्शियसली पड़ा हुआ, उसको सूझ नहीं आ रही, तो उसको हॉस्पिटल ले जाने तक आप चाहते हो कि कुछ मैं इसका कर दूं ताकि हॉस्पिटल तक पहुंचाया जा सके। तो ये मुद्रा इतनी स्ट्रांग है कि इंजेक्शन का असर देर में होगा, लेकिन ये मुद्रा अगर बना दी तो उसका इंजेक्शन बहुत तेजी से होगा। किसी गोली से किसी इसको इवन सॉर्बिट्रेट जो दी जाती है ताकि उसके हार्ट को बचाया जा सके, उससे भी तेज इसका इफेक्ट होता है। उसको कैसे? और इस मुद्रा का नाम है अपान वायु मुद्रा, या मृत संजीवनी मुद्रा, या इसको कहते हैं हृदय मुद्रा। तीनों नाम एक ही, अपान वायु, हृदय मुद्रा और मृत संजीवनी मुद्रा, ये तीनों नाम एक ही है। ये मुद्रा है जो और बड़ी इजी है। जैसे कि मैंने बोला अपान वायु, दैट मीन एक दो मुद्रा के संगम से बना, एक अपान एक वायु। सबसे पहले हम वायु मुद्रा बनाएंगे ऐसे गोल करके, और फिर अंगूठे को जो नेक्स्ट 2 फिंगर के साथ टच कर देंगे, और ये जो हाँ ठीक है, ये वाली उंगली है, इसको हाँ ऐसे कर देंगे। अब ये मुद्रा बन गई अपान वायु मुद्रा। ये मुद्रा तभी करवाई जाए जब कोई बेहोश हो गया, मिर्गी का दौरा पड़ गया, उसको हार्ट अटैक आ गया, उसको अस्थमैटिक अटैक आ गया, जहाँ वो बेहोश हो गया, उसको ये करवा दो। जाहिर है जो आदमी बेहोश है वो कैसे करेगा,
तो क्या करना है, ऐसी मुद्रा करके इस पे टेप लगा दो, जहाँ इसको रुमाल बांध दो, जहाँ हाथ से पकड़े रखो, उस आदमी को होश आ जाएगा, फिर उसको हॉस्पिटल पहुंचा दो, उसकी जिंदगी बच गई। तो दिस इज अ सच मुद्रा, दिस मुद्रा इज अ वेरी वेरी इफेक्टिव मुद्रा। कभी भी ऐसी कॉम्प्लिकेशन हो, कभी घबराहट फील हो रहा है, मैं क्या कुछ हो रहा, घबराहट हो रही है, बहुत ऊंचे ऊंचे सांस आ रहे हैं, इस मुद्रा में बैठ लो। नॉर्मली ये मुद्रा नहीं करनी, नॉर्मली ये मुद्रा नहीं करनी, ओनली इन केस ऑफ दिस पर्टिकुलर सिचुएशन, जब आपको लग रहा है कि मैं बेहोश होने वाला हूँ, मेरे सांस उखड़ रहे हैं, जहाँ मेरे सांस उखड़े और मैं गिर गया हूँ, बेहोश हो गया हूँ, तो ये मुद्रा आप यूज करके कर सकते हो। और उस केस में क्योंकि वो तो बेहोश है, वो तो कर नहीं पाएगा, उसकी उंगलियों को फोल्ड कर दो, जैसे भी हो रहा है ऐसे करके फोल्ड कर दो, यहाँ टेप लगा दो, ये अड़ जाएगा, फिर उसकी लाइफ आप ऐसे करके बचा सकते हो, उसको हॉस्पिटल तक पहुँचाएगा। तो दिस इज ऑल अबाउट मुद्रा, राइट। कोई क्वेश्चन हो मुद्रा पे तो आप पूछ सकते हैं, अदरवाइज